हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों मैं टेक्निकल कलीम। दोस्तों हमारे सामने स्टेम रखा है बेरिंग। तो हमें अपनी कार का बेरिंग कब चेंज करना चाहिए? तो फ्रेंड्स, जब हमारी कार में कंटिन्यू गूंज की आवाज़ आती है लगातार, जैसे कोई चीज़ रगड़ रही हो, तो हमें पहले अपनी कार का पहिए चेक करना चाहिए घुमा के। उसमें गूंज हो तो बेरिंग चेक करना चाहिए कि बेरिंग में गूंज तो नहीं है। अगर तुम्हारे बेरिंग में गूंज है तो उसको चेंज कर दें। तो चेंज करते टाइम पे एक चीज़ का बहुत ध्यान रखना है फ्रेंड्स। ये बेरिंग जो होता है, बेरिंग पे नंबर लिखा होता है। जैसे इसमें लिखा है 56 34 20। ये बेरिंग जो है, ये बेरिंग का नंबर होता है। बेरिंग कभी भी डालें तो बेरिंग के नंबर से ही मैच करके डालें, ऐसे नहीं डालें।